हाय फ्रेंड, कैसे हैं आप लोग। तो देखिए, ये मैंने बास्केट मंगाई है और ये ऑनलाइन मंगाई है। क्वालिटी बहुत अच्छी है, मजबूत है। बस इसके साइज से थोड़ी सी निराशा हुई है मुझे। जो साइज मैंने मुझे लग रहा था आएगा वो नहीं आया, लेकिन जो पापा बोले रख लो, अच्छी है, तो फिर मैंने रख ली, जाने नहीं दी। लेकिन साइज थोड़ा और बड़ा होता तो ज्यादा अच्छा लगता मुझे। तो यहाँ पर हैदर मेरा मोबाइल लिए है, कुछ चेक कर रहे हैं। हम लोग ऑनलाइन प्रोग्राम देख रहे थे, तो मैं कह रही दे दो। तो ड्रामा करते हैं, मोबाइल तो मैं कोई भी नहीं दूंगी, थोड़ा बहुत चेक कर लो खड़े खड़े, वो सही है। लेकिन 8 बजे से पहले मोबाइल नहीं देती हूँ। सिर्फ 8 से 10 टाइम है, किसी भी खुशी में दे भी दो तो नुकसान तो मेरा ही हो रहा है, क्योंकि मेरे बच्चे इस्तेमाल करेंगे और बच्चों को नुकसान तो मुझे नुकसान। तो देखिए, ये मुझसे छिप रहा है, ये मेरे पास है और मुझसे छिप रहा है। तो गाइस, आज तो मुझे लग रहा था कि आज मैं आपके सामने आ ही नहीं पाऊंगी, वीडियो ही नहीं बना पाऊंगी। कि आज सुबह सुबह मेरी तबीयत खराब हो गई। सुबह सुबह तो नहीं कहूंगी। अ, मैंने यहाँ की धुलाई कर ली थी और मैंने सोचा था यहाँ की धुलाई करके फिर आपसे बात करूंगी। और यहाँ आज जो यहाँ लाइटिंग वाइटिंग लगाई थी ना बारासात में, तो वो भी मैंने यहाँ पर बारासात में वो लाइटिंग जो लगाई थी वो भी हटा दी है। तो गाइज, इसके बाद मैं सोच रही थी मैं आपसे बात करूंगी। आज मछली चावल बनाना थी, मसाला साला भी भून लिया था। सिम्बा को खाना देने जा रही थी, क्योंकि हैदर सो के उठा और हैदर ने सिम्बा को बाहर निकाला। तो मैंने कहा जब निकाल ही दिया और हैदर नाश्ता नहीं मांग रहा है तो सबसे पहले सिम्बा को दे दो। फिर हैदर 2-3 दिन से कह रहा था कि मुझे मम्मा ब्रेड चाहिए, चाय ब्रेड। तो मैं सोच रही थी आज हैदर उठेगा तो हैदर से कहूंगी ब्रेड ले आओ बेटा, और नाश्ते में चाय ब्रेड नाश्ता कर लेना। तो मैं यही सोच रही थी, ब्रेड मंगा लूंगी हैदर से। और मैंने सिम्बा का बस खाना निकाला ही है। मैं पूरा खाना मतलब उसका बॉयल भी नहीं कर पाई और मुझे एकदम खांसी से फंदा सा लगा और सांस एकदम रुक गई। और वो हैदर उठ रहा, हैदर परेशान, और हैदर बार बार बोल रहा कि पापा को उठाऊं। तो मैं बोल भी नहीं पा रही थी, बस मैं इशारे से करती रुक जाओ अभी, मैं शायद सही हो जाऊं। तो बहुत कोशिश करी मेरी कि सांस आ जाए मुझे, वो सांस नहीं आ रही थी मेरी। बहुत ज्यादा देर हो गई, लगभग मेरे ख्याल से। क्या हो गया ये, क्या हो गया? अरे बाप रे, मैं डर गई। लगभग 2-3 मिनट हो गए होंगे और मैं इधर से बस इशारे से बोल, आवाज तो चली गई थी मेरी। मैं इशारे से करी रुक जा रुक जा। फिर जब नहीं हुई, मुझे लगा अब सांस नहीं आएगी, तो फिर मैंने हैदर से इशारे से कहा। हैदर हैदर बार बार मतलब हैदर मुझसे बार बार यही कह रहा था पापा को उठा दूं, पापा को उठा दूं। तो फिर मैंने हैदर से इशारे से कहा कि जाओ अब उठा दो अब। तो वो, अब मैं अगर नहीं कहती तो वो जा ही रहा था, बस वो घबराहट में इधर से उधर हो रहा था कि मम्मा एक बार कहे और मैं उठा दूं। तो मैं सोच रही शायद ठंडा सा है, सांस होगी तो आ जाएगी, ठंडा सही होगा। वो सांस रुक गई। फिर जो है पापा को मालूम है वो सांस कैसे आती है, तो जैसे ही उन्होंने वो फार्मूला इस्तेमाल करा तो वो सांस आ गई। तो इसी बीच फिर जोया भी उड़ गई थी, है ना जोया? जोया उड़ गई और जो ब्रेड में हैदर से मंगाने वाली थी तो जोया लेकर आई थी। नहीं, हैदर कह रहा था मैं ले आऊंगा ब्रेड। क्योंकि खांसी बनी जान की दुश्मन, खांसी बनी मेरी आफत। आज खांसी की वजह से आज मेरी हालत हुई है। तो मतलब आज पहली बार ऐसा हुआ है कि मतलब बिल्कुल ही सांस रुक गई। जब मुझे एंजाइटी अटैक पड़ते थे ना, तब ऐसा होता था कि सांस नहीं आ रही है। तो थोड़ी बहुत उसमें फिर भी आती थी, इसमें तो बिल्कुल भी नहीं आ रही थी। तो बहुत ज्यादा दिक्कत हो रही थी। फौरन जो है पापा ने इनहेलर दिया और जो मेरी सांस सांस की दवाएं रखे रहते हैं वो, तो वो सब दी, तो जाके आराम मिला। लेकिन वो है कि दवा खा लो तो हाथ पैर सनसनाते रहते। तो अभी तो नॉर्मल है, नहीं तो काम कोई कर रही हूँ, बर्तन धो रही हूँ, रखना कहीं से आ रही हूँ, कहीं रख रही हूँ, तो ऐसे दिक्कत हो जाती है। मैं मेरे दवा मैं बर्दाश्त नहीं कर पाती हूँ, मुझसे दवा बर्दाश्त नहीं होती है। कि लाइट खोल दो अंधेरा सा लग रहा है। अभी इतनी शाम हुई नहीं, लेकिन सुबह से जो बादल घिरे हुए हैं तो अंधेरा अंधेरा सा लग रहा है। आज तो सुबह से बिल्कुल बादल है। अभी दिवाली आ रही है तो अभी पटाखे टाखे आतिशबाजी होगी, तो फॉग की वजह से भी बादल रहेंगे। और हमारे ख्याल से फॉग भी हो सकता है ये। क्या ये बादल है कि फॉग है? ये सूरज नहीं निकल रहा है। देखो उनको, सिम्बा को
परेशान करेगा। तो आज बनाई थी मछली, मैंने खाए मछली चावल और मार देगा। मछली चावल बहुत ज्यादा यम्मी टेस्टी लगते हैं, बहुत मन से बनाए थे, लेकिन स्वाद ही नहीं आया, जिससे कि खांसी आ रही है और बार बार मुझे दिक्कत हो रही है खांसी की, तो जबान का स्वाद चला गया है। तो कोई भी चीज मन से बनाओ ना और फिर वो स्वाद नहीं आए तो बहुत गुस्सा आती है। और जब पहली बार खाओ खाना जितनी खांसी आए, और तीखा माशाल्लाह हम लोग का बहुत अच्छा बनता है, जब पहली बार खाना खाओ तो कितनी शैतानी कर रहा है। सिम्बा है बहुत ज्यादा शैतानी कर रहा है, तो खाना खाओ तो बहुत कस के ठंडा लगता है गले में, तो वही हुआ मेरे साथ। बहुत तेज, ये देखिए ये बहुत तेज ठंडा लगा, और फिर पानी पिया मैंने। उसके बाद फिर नॉर्मली खाना खाती गई। आज यही तबीयत खराब, थोड़ी सी मतलब ध्यान नहीं दे पाई, और हाथ पैर दिमाग कुछ काम नहीं कर रहा था तो सिम्बा बहुत बहुत नॉटी है, बहुत बहुत ओवर एक्टिंग करता है, बहुत ज्यादा गाइस, बहुत ओवर एक्टिंग करता है। और आज तो हमारे सिम्बा भी घबरा गए थे, जब मेरी सांस नहीं आ रही थी, वैसे चुपचाप देख रहा था, को परेशान भी नहीं कर रहा था एकदम, क्या हो गया है। बहुत ज्यादा शैतान है, बहुत ज्यादा नॉटी है। तो मैं भूल गई फिर मैं क्या कह रही थी। तो वही है कि थोड़ी सी मछली हाँ लग गई थी, और वो मछली थोड़ी सी लग गई थी, वो मैं सोच रही थी लो मछली सब बर्बाद गई आज, मतलब इतनी मन से बनाई थी, इतने अच्छे मसाले डाले, भुनी सब, लेकिन इन लोगों को इतनी यम्मी टेस्टी लगी, कहने अरे, और हैदर तो कह रहा कि ऐसे ही बनाया करो, थोड़ी सी लगा दिया करो, इतनी मतलब वो जैसे खुरचन टाइप की खुशबू, जैसे जली खुशबू नहीं आ रही है, जैसे चावल में खुरचन होती है लोग खाते हैं। तो वो इन लोगों को इतनी अच्छी लगी कि इन लोगों ने खूब मजे से खाई, और जोया ने भी आज खाई, जोया को भी बहुत अच्छी लगी। और हैदर तो कह रहा जब भी बनाया करो मम्मा ऐसे ही लगा दिया करो थोड़ी सी। तो गाइस मैं बहुत ज्यादा थक गई हूँ, और अभी मैं जा रही हूँ जया पापा के लिए चाय बनाने के लिए, और जया पापा की चाय बनाऊंगी, उसके बाद फिर आराम आराम से काम करूंगी, क्योंकि मुझे अभी तक दवा का असर है और मेरा हाथ पैर ऐसे ही सनसना से रहे हैं, तो अभी मैं जया पापा को बताने वाली हूँ। मत करना, वो ऐसे ही है शैतान। हैं? जो है चढ़ रही है ऊपर, देखना चीटी ना हो मोटी वाली। है, कहाँ जाऊंगी? मैं जा रही हूँ चाय बनाने पापा की। ये कह रही है, मतलब मम्मा कहीं बाहर जाए और ये मोबाइल चलाए लेके, लेकिन मम्मा आज बाहर नहीं जाएगी, तबीयत सही नहीं है, और आज तो पापा भी अलाउड नहीं करेंगे जाना। तो गैस मैं अंदर जा रही हूँ जो है पापा के लिए चाय बनाने के लिए। तो मैं तो आ गई हूँ यहाँ पर चाय बनाने के लिए। हैदर से कहें टीवी का वॉल्यूम कम करो, चाय बनाने के लिए। और शाम को क्या खाओगी? मछली रोटी की मछली चावल? आई नो, मछली चावल है। अच्छा वो पराठा सोच रही हूँ क्या? अगर बनाऊंगी पराठा तो बना दूंगी वो वाला, मतलब बिल्कुल स्किप कर दूंगी मछली। ठीक ठीक, देखूंगी। हम्म। तो मैं चाय बना दूं, और मुझे याद आया कि मैंने कल कबाब बनाना थे, और जिसका मैंने आधे से ज्यादा कीमा बॉईल करके रख लिया था कुकर में, थोड़ा सा इसका पानी जलाना था, जो अभी मैं जलाने को रख दूंगी, क्योंकि मैं जब वो कबाब बनाती हूँ तो फिर मैं पीस के रख देती हूँ, पहले ही शाम को ही पीस के रख देती हूँ। तो इसको मैं अभी थोड़ा सा गाढ़ा करना पड़ेगा, मैं करूंगी। मैं सुबह मतलब जब मेरी सांस नहीं पूरी थी तब तक मैंने इसको भी बॉईल कर लिया था। जल्दी जल्दी मैं आज ही काम कर रही थी, मैं सोची थी जल्दी से फ्री हो जाऊंगी, लेकिन वो नहीं हो पाई क्योंकि मेरी तबीयत खराब हो गई। हाँ? क्या पका है? हैदर से पूछो चाय बना रहे पापा को, आप लोग पी रहे हो अभी रात में, फिश के चक्कर में नहीं पी पाए गई। बना दूं क्या सबको? हैदर, और चाय बना दे, रात में फिश खाओगे? बना दे। आप खाओ ना खाओ, लेकिन बना दे रहे। ठीक है, बना दो। ये क्या कर रही है? कल बनाएंगे कबाब। हम्म?
अभी मैं बोले अगर मुझे अभी हाथ से सनसना रहा है थोड़ा सा नॉर्मल हो जाए तो फिर पराठा बनाऊंगी। और जो कल से मैं अपना ये पराठा 2 दिन से बनाने की सोची जिसका मैंने आटा भी गूंद के रख लिया वो भी मैं आज अपने लिए बनाऊंगी। वो आप नहीं खाओगी? कल तो वैसे ही बना देंगे, करा दूंगी। और मुझे पूरा भरोसा है बहुत यम्मी और बहुत टेस्टी लगेगा आपको। तो मैं सबकी चाय बना दूं? क्या हो गया? तो ये लग रहा है आपको मुझे मालूम है मैं यहाँ से आउट हो जाऊं कहीं जाऊं आप आराम से मोबाइल चलाओ और ये नहीं सोच रही हूँ कि मैं अपने बैग में मोबाइल दोनों रख के ले जाऊं। माँ तो मैं आपकी हूँ ना। हम्म। हम्म। वो तो चाहिए होती है। आप हम्म, मैं भी चाय पी लूंगी मेरा भी मूड हो रहा है चाय पीने का। हाँ? अच्छा समझ गई। आराम क्या जाना है? फिर? तो बेटा वो भी तो अपना स्कूल में पढ़ाई वढ़ाई उसकी भी तो होगी। अब आप लोग बीमार हो इसलिए नहीं जा रहे नहीं तभी आपको भी टाइम नहीं मिलता और ना आप बोर होते। कल स्कूल जाना है क्या? जाना है। कल से छुट्टी हो जाएगी बताओ जाना हो तो चले जाना। छुट्टी के बाद इसलिए मैं नहीं कह रही हूँ खुद ही कह रही है। हाँ ये तो है। हम्म। वो जो पुराने हम लोग युद्ध वाले को नहीं देखते थे युद्ध होता था तवा जैसा लिए जाते थे तलवार और वो तवे जैसा तो हम लोग खेलते थे घर में। हाँ तवा ले लिया और बेलन ले लिया। कांच का तवा होता है रोटी बना आप बना लोगे कांच के तवे में। ये टफन ग्लास है इतनी आसानी से गिरने से टूटता नहीं है। टूटेगा नहीं आप बुरी तरह फेंकोगे तो कुछ भी टूट जाएगा लेकिन ये आसानी से नहीं टूटेगा। मुझे ये करना है और क्या करना है मैं याद कर रही हूँ क्या करना है ताकि कल फ्राइडे में आराम से जल्दी से निपट जाऊं जुमे के दिन। तो गाइस जोया को तो चाय बनाना आती है मैंने जोया को चाय बनाना सिखा दी है। नहीं अच्छी बनाती है लेकिन हमेशा नहीं बनवाती रही हाथ जल जाए कोई दिक्कत हो जाए इस वजह से। मुझे क्या करना है मुझे सोच रही हूँ कुछ करना है बेटा। हाँ मुझे लेटना है ये करना है। क्या मैं आपके साथ क्या सूट फाट वाला अरे हाँ याद आया मुझे वही है क्या करना है मुझे अगरबत्ती लगाना है जुमरात है आज। हैदर साथ खेलो ना मुझे खेल लो कहता रहता खेलो मेरे साथ कोई खेले आप खेलते नहीं हो। हम्म? तो कहाँ से भाई क्या हूँ 2-3 लोगों को किराए पे तो मिलते नहीं है 1 घंटे को किराए पे दे दो। हम्म। अपनी फ्रेंड को बुला ली थी। हाँ कभी छुट्टी को बुला लिया करो। जो है अदर बुला रहा आपको। तो भाई देखिए बोर हो रही है और इनको खेलना है और मैं बना रही हूँ चाय यही टाइम सही है क्योंकि शाम को फिर से वही लोग फिश आएंगे और चाय नहीं देती हूँ स्किप कर देती हूँ मैं।
और इसके बाद तो अभी मैं इसको रख दूंगी धीमी आंच पे पकने के लिए और मैं जाके लेटूंगी, क्योंकि मुझे बहुत ज्यादा अजीब से हाथ पैर चला रहा है। वो मेडिसिन का कर वो वो तुम कोई भी मेडिसिन खा लो, आयुर्वेदिक खा लो चाहे कोई खा लो, ने जो डॉक्टर ने दी वही वाली है ये, इनको डॉक्टर को दिखाया था ना सांस की। जी समथिंग की। नहीं बाबू, हाथ क्यों तोड़ रहा है? अच्छा कितना बोल रही है वो करो ना, ब्रांड कलर तो नहीं कर रही हो। वो जान दो नया पैकेट आ जाएगा तो नए कलर आएंगे ना तुम्हारे, गिफ्ट मिल रहा है तो। अच्छा वाटर कलर हम लोगों को क्या रहता था, या तो पेंसिल के जब बहुत छोटे हैं, पेंसिल के या मोम के, ये हर साल आ जाते थे। उसके बाद जब स्केच कलर का टाइम होता था तो स्केच कलर आ जाते थे। उसके बाद जब वाटर कलर का टाइम होता था वाटर कलर। अब इनका जाने कौन सा होता है, केक कलर और वो पिस्टल कलर है, ऑयल पेस्टल, सॉफ्ट पेस्टल, और ये जो कलर का पूरा गिफ्ट कॉम्बो मंगा रही है उसमें कौन कौन से कलर है? तो हम लोग का ये था स्टेपलर, हमारे माँ बाप हाथ नहीं लगाने देते थे हमें, तभी हाथ लगाने देते थे जब बड़े हो गए कवर चढ़ाओ। उसके अलावा अब इनके फिर जाने कौन सा कॉम्बो आ रहा है, उसमें स्टेपलर भी आ रहा है, पेन भी आ रहा है उसमें, और कलर तो हमारे बस वही है कि माँ बाप वही मोम के दिला दिए और पेंसिल के दिला दिए, जो खत्म हो गए तो फिर वो दिला दिए। उसके बाद फिर कौन से दिलाए, पेंसिल, और उसके बाद स्केच आते स्केच, और स्केच के बाद जब बारी आती है वाटर कलर की, ट्यूब वाले दिलाते थे, ट्यूब वाले जो तो खत्म हो तो फिर वो ले आते थे, ये करते थे। अब आज के तो टाइम पे पूरा कॉम्बो हैदर मंगा रहा है कलर का, और पूरा कॉम्बो ये मंगा रही है गिफ्ट में। ये लोग ऐसे ऐसे कौन कौन से कलर मंगाए, इनके नाम तो मेरे ऐसे ऊपर से निकल जाते हैं, समझ में ही नहीं आते। तो गाइस इस चाय लगभग लगभग बन गई है, अब हम लोग चाय पियेंगे फिर थोड़ी देर में बात करेंगे। फिर खाते जाने रहिए क्या। मैं तो लेट गई थी, और ये देखिए मैं लेटे लेटे सिम्बा को कैप्चर कर रही हूँ। सिम्बा देख रहे हैं कि किचन में कुछ है खाने को, नहीं इनको मालूम है किचन में मैं खाना देती हूँ। तो पहले तो मुझी को ढूंढ रहे थे, फिर मैंने झांका तो बड़े खुश हो गए कि मैं बेड पे लेटी हूँ। तो आप पूरे जमाने में फिरेंगे और ये भी किचन में आने लगे, इनको भी मालूम है किचन में खाना रखा होता है। तो हैदर इनके साथ खेल रहे हैं और जोया पापा कहते हैं इससे, हैदर से थोड़ा सा उसको छोड़ दिया करो, अपना अकेला खेलने दिया करो। नहीं, हैदर और सिम्बा दोनों एक दूसरे के बिना नहीं रह पाते हैं, और हैदर तो बिल्कुल भी नहीं रह पाता, सिम्बा तो थोड़ा इरिटेट भी हो जाता है। तो देखिए इनको चैन नहीं है, अब ये जोया के पापा के साथ खेल रहे हैं, जोया पापा को भी बहुत मजा आता है इसके साथ खेलने में। और खाना मांगते हैं ये जोया के पापा से, मुझसे, सबसे। यहाँ मैंने चाय बना ली है और मैं तो आराम से लेट गई हूँ। अभी थोड़ी चाय ठंडी होगी पीऊंगी। जोया हैदर चाय पीना शुरू कर दी है इन लोगों ने। मैंने कहा गरम गरम चाय पियो, आराम मिलेगा। तो हैदर से भी कह रही हूँ, हैदर सिम्बा में ही लगे हुए हैं, पियो। तो मैं बहुत ज्यादा थक गई थी तो मुझसे पी भी नहीं जा रही थी, तो मैंने थोड़ा लेट लूँ उसके बाद फिर पीऊंगी मैं। तो गाइस जैसा कि आपको बताया था कि जो मैंने कबाब के लिए कीमा रखा था वो थोड़ा सा लिक्विड में था, क्योंकि मुझे आज आपको बताया सुबह के सांस रुक गई थी, जिसकी वजह से थोड़ा सा खाने में लेट हो गया, और मैं कोशिश कर रही थी कि जल्दी से जल्दी आज इन लोगों को मछली चावल बनाकर दूं। तो फिर मैंने क्या करा, मैंने एक तरफ जल्दी से मसाला भूना, मछली का पिसा तो सब रखा ही था, और जब बिल्कुल भुनने में आ गया तो गैस पे जल्दी से चावल चढ़ा दिए थे, और
चावल बनाती हूँ मैं कुकर पे। तो कुकर खाली नहीं था, कुकर में मैंने ये सुबह ही इसका रख दिया था। तो अब कीमा मैं कुकर में ही खुश तो कर लेती। थोड़ा सा मुझसे पानी ज्यादा हो गया था, नहीं तो खुश करने की जरूरत ही नहीं थी। मुझसे जल धोखे में पानी ज्यादा डल गया था। फिर मैंने यही सोचा डल गया तो डल गया, खुश कर लूंगी। तो एकदम मेरा हाथ हो गया था स्लिप। तो फिर मैंने उसको कढ़ाई पर निकाल लिया। तो अभी मैं करके आई हूँ, पूरा अच्छे से खुश हो गया है। और अजीज सर आए नहीं है, जोया पापा भी निकल गए हैं। वो भी मैंने कहा कि नहीं चले जाओ, लेकिन उनकी जान यही अटकी रहेगी। क्योंकि मुझे मैं आपको बताती हूँ ना कि वो अब बर्दाश्त नहीं कर पाते हैं। मेरी सास तो बिल्कुल भी नहीं कर पाते बर्दाश्त। तो सुबह से वो डरे और सहमे हुए से हैं। मुझे एकदम हो गया, और मुझे भी तो अचानक ही हुआ है। और ये मैंने कहा चले जाओ, अजीज सर आ रहे होंगे। अजीज सर को मैंने कॉल भी की थी, मैं बताने के लिए कि अजीज सर आप आ जाओ, तो जरा पापा बाहर चले जाए। लेकिन अजीज सर बिजी होंगे आजकल, जरा उनके ज्यादा काम है उनको, तो इस वजह से वो बिजी होंगे, तो उन्होंने कॉल रिसीव नहीं की। और जब वो रिसीव नहीं करते तो मैं बार बार उनको परेशान नहीं करती, मैं समझ जाती हूँ कि वो बिजी होंगे। तो इस वजह से वो आ ही जाएंगे। और अगर वो बिजी नहीं होते तो फिर वो कॉल बैक कर लेते, या कर लेते रिसीव कॉल, या तो वो बिजी हैं। अगर नहीं तो अभी तक तो उन्होंने देख भी लिया होता। तो बस है कि आप कह नहीं सकते हैं कि आपको पल में क्या हो जाए। और बहुत ज्यादा मैं मतलब आज काम भी नहीं हो रहा है मुझसे, थकी थकी सी लग रही हूँ मैं बहुत ज्यादा। लेकिन लेटा भी तो नहीं जाता है मुझसे, कुछ ना कुछ याद आ जाता है मुझे, क्या करना है क्या नहीं करना है, और क्या मंगाना है। जो है पापा गए हैं, अगरबत्ती खत्म हो रही है। तो एक बार मैंने कह दिया था, लेकिन एक बार फिर से याद दिला देंगे कि अगरबत्ती खत्म हो रही है। जोया, हैदर, हैदर, कुछ आवाज आई थी खट सी, जरा देख के आओ। कुछ आवाज खट सी आई थी, बाहर देख के आओ। जो है वॉशरूम में है। गाइस मैं इनको भेज रही हूँ, तो देख के आओ। मतलब कुछ खट सी आवाज आई, पता नहीं कहाँ से आई। ये टॉर्च है। हैदर जादू बन गया। अच्छा ये देखो, दिखाओ। पूरे इंतजाम के साथ जाता है। जोया से पूछ लो, जोया से पूछ लो आ रही हो ओके। दरवाजा तो आज जुमरात है ना, खोल देते हैं। हम्म, जोया से पूछ लो। हाँ? पूछ लिया। और कहीं से आई होगी अदर। कहाँ से आ रही? हाँ कुछ फेंकने की आवाज हमें भी बहुत तेज आई थी। कहाँ से, कौन क्या फेंक रहा? अच्छा वहां से आ रही। जो आ गई। कहाँ जा रहे हैं? अच्छा। अरे वाह, ऐसे बता रहे हो। तो गाइस मैं अब हैदर को खिलाने वाली हूँ फिश और चावल, क्योंकि हैदर नन्हा मुन्ना बच्चा है। और हैदर मछली के कांटे नहीं निकाल पाता है ना। और जोया आराम से अकेले खा रही है। जोया इसलिए खा रही है क्योंकि हैदर नन्हा मुन्ना बच्चा है। मैं और खा लेता हूँ। तो मैं नहीं खिलाऊं?
उसको माँ के हाथ से खाना है ना? आ जाइए। तो जोया पापा के बिस्तर लगा दिया है, वो आ जाएंगे यहाँ सामने। ऐसे हाथ करूंगी टेढ़ा दर्द हो जाता है। यहाँ बैठ जाओ। तो गाइस हैदर खा रहा है फिश चावल, और ये खाना हम लोग को सिखाया जोया के पापा ने। और जोया के पापा ने इसकी स्टोरी भी सुनाई है कि मतलब मछली चावल तो बंगाली का फेवरेट है ना। तो जोया ने बता दिया है कि बंगाली ट्रेडिशनल डिश है, लेकिन जोया पापा ने इसकी हिस्ट्री बताई है कि जब वो अकेले रहते थे और जब रोटी नहीं बना पाते थे तो उन्होंने एक बार मछली चावल साथ में खाए, और उनको मालूम हुआ कि मछली चावल कितने स्वादिष्ट होते हैं और बंगाली क्यों खाते हैं, मछली चावल ज्यादा पसंद क्यों करते हैं। इसलिए हमारे यहाँ मछली चावल, मछली जब भी बनती है पहले चावल जरूर बनेंगे, बाद में रात में रोटी खाएंगे, लेकिन चावल कंपलसरी है। मछली चावल तो हम लोग खाते ही हैं। और इसका इतिहास मैंने बता दिया है कि जोया पापा ने कहाँ से शुरू किया था। तो गाइस अब मैं इनको खिलाऊंगी मछली चावल, और उसके बाद थोड़ी देर के बाद बात करूंगी। तो गाइस इस टाइम 11 बज रहे हैं और आज मैं मतलब चाय पी के फ्री हो गई हूँ, लेकिन 10:30 बजे या 11:15 ही फ्री हुई हूँ, वो भी बर्तन धो के, क्योंकि आपको जैसा कि बताया था कि मुझे डबल काम करना था। एक तो जो कल कबाब बनाना है तो उसका कीमा पीस के रख रहा था, बाकी जो नॉर्मल काम करती हूँ वो करना था। दूसरी बात ये, मेरी तबीयत बहुत खराब थी, और जब जो टाइम मैं काम करती हूँ शाम को, जिस टाइम जिस टाइम मैं बर्तन धोने आती हूँ या रोटी बनाने आती हूँ, तो उस टाइम मैं नहीं कर पा रही थी। जैसे ही मैं उठ रही थी तो मेरे हाथ पैर सनसना रहे थे, तो मैं लेट लेट जा रही थी। फिर असरा आई, मैंने असरा को बताया कि आज मुझे ऐसी ऐसी प्रॉब्लम हो गई थी, तो असरा बहुत ज्यादा मतलब अलग ही दिखता है, बहुत ज्यादा केयर करती है मेरी। तो वो तो यही कहती लाइए मैं रोटी बना दूं, मतलब पीछे ही पड़ गई, खड़ी हो गई रोटी बनाने के लिए, मोबाइल वोबाइल रख के, लेकिन मैंने नहीं बनवाई। मैंने कहा एक दिन बना दूंगी, बाकी का तो हमें करना है, ऐसी आदत खराब नहीं करना है। लेकिन बहुत कह रही थी कि लाइए मैं रोटी बना, कह नहीं रही थी, करने ही जा रही थी, कोई फॉर्मेलिटी के लिए नहीं कर रही थी कि लाओ मैं बना दूं, ऐसे नहीं। वो खड़ी हो गई थी, लेकिन मैंने मना कर दिया, अपनी कसम दी, मैंने कहा कि मेरी सांस नहीं आ रही है और मैं कसम दे रही हूँ, तो और सांस नहीं आएगी, तब जाके वो बैठी। और फिर अजीज सर भी आज बहुत लेट आए थे, अजीज सर की बहन आई हुई है, और वो यही किसी को डॉक्टर को दिखाना था, उनकी तबीयत खराब थी, तो इस चक्कर में अजीज सर देर से आए थे, फिर जल्दी चले गए थे। लेकिन मैंने उनको बता दिया था मुझे ऐसी ऐसी प्रॉब्लम हो गई थी, अजीज सर का बताना मस्ट था, तो मैंने उनको बता दिया था। मैंने जोया पापा वेट कर रहे थे, लेकिन फिर असरा आ गई, तो जोया पापा बेफिक्र होकर चले गए। असरा भी जिम्मेदारी से बैठी रही कि जोया पापा आराम से बाहर बैठे हैं। जब वो जा रही थी तो एक जिम्मेदारी से कह भी रही थी कि चाचा को बुला लो यहाँ पर, मैं जा रही हूँ, क्योंकि अजीज सर जल्दी से लगे तो उनकी बहन आई है। तो मैंने असरा से कह दिया नहीं अब मुझे कोई दिक्कत नहीं है, अगर कोई दिक्कत होगी तो मैं हालचाल जोया हैदर को दुकान पर भेज दूंगी, क्योंकि जोया हैदर को मालूम है जोया पापा कहाँ पर बैठे हुए हैं। तब जाके वो गई, तो मतलब वो मुझे अच्छी चीज लगी कि असरा मतलब जो बुरे वक्त में आपसे हमदर्दी करे तो वो इंसान अच्छा होता है, वो चीज अच्छी लगती है, वो चीज मुझे अच्छी लगी कि जब मेरी तबीयत खराब है तो इतना केयरिंग हो रही है मेरे लिए। और मैं तो होती हूँ उसके लिए, मैं तो यही कहती हूँ, पैर में तकलीफ उसका एक्सीडेंट जैसा कि आपको बताया था, एक्सीडेंट हुआ है, और मुझे लग रहा था कि इतनी चोट नहीं आई होगी जब मैं उसको देखने गई थी, और लगा भी था, लेकिन चोट उसको बहुत गहरी आई है, अंदरूनी आई है। आज इतने दिन हो गए लेकिन अभी तक उसको सूजन है, और उसकी सूजन नहीं गई है, तो इससे साफ अंदाज लगा सकते हैं कि उसको अंदरूनी चोट कितनी गहरी आई है, कितनी तकलीफ है। फिर भी घर ऊपर कमरे में लेटे लेटे बैठे बैठे बोर हो जाती है। मैं तो बहुत चिल्लाती हूँ, मत आया करो नीचे, बार बार मत आया करो, और अपने रोटी बनाने आती हो, रोटी बर्तन धो के चली जाया करो, उसके बाद फिर मत आया करो। लेकिन वो यही इसका कहना है कि मैं बैठे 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 क्या करूँ, बोर हो जाती हूँ। सही बात है, अकेले इसलिए वो मुझसे बातें करने आ जाते हैं, यहाँ थोड़ा सा हंसी टिटोली होती रहती है तो उसको मजा आता है। तो थोड़ी सी मेरी तो आदत ही है थोड़ी बहुत मजाक करने की, खिकी करने की, तो उसको मजा आता है, तो वो उसको यहाँ एक आध घंटा बैठ जाती है, अच्छा लगता है। तो वो आ गई थी और बैठ गई थी, और फिर हम लोग अपनी बातें आते करते रहे। वो वैसे है कि बहुत मुश्किल से इस वक्त अल्लाह का शुक्र है मैं बिल्कुल नॉर्मल हूँ। खांसी मुझे आ रही है, लेकिन वो वाली खांसी नहीं आ रही जो कल से मुझे दिक्कत हो रही थी। कल वाला अगर आपने मेरा वीडियो देखा है तो आपको मैंने
बताया भी था कि मुझे सांस लेने में दिक्कत हो रही है। मतलब हैदर से बात कर रही थी मैं, और हैदर तुरंत मेरे लिए कफ सिरप लेकर आया था कि इतना तो मैं ही संभाल लूंगा। तो कल से ही मुझे दिक्कत हो रही थी, और आज तो सुबह से नहीं हो रही थी। जैसे मैं आराम से सब नॉर्मली काम कर रही थी, अचानक एकदम सांस मेरी चली गई, सांस रुक गई। तो ये चीज मैं नहीं चाहती मेरी सांस में कोई प्रॉब्लम हो, वो इसलिए नहीं चाहती हूँ क्योंकि फिर मुझे बहुत दिक्कत होती है। फिर जो ये बच्चे वगैरह पापा जो मेरा ख्याल रखते हैं ना, उससे मुझे बहुत दिक्कत होती है। अब भी जो है पापा अब इधर से उधर सुकून से बैठ नहीं पा रहे हैं, कमरे में कोई बैठे, फिर मैं खाना खाऊं फिर मैं खाना खाऊं तो जो है पापा के सामने खाऊं, मुंह सीना लग जाए, फंदा ना लग जाए, तो दुनिया भर की चीजें, इसलिए मैं नहीं चाहती कि मैं बीमार हूँ, मैं नॉर्मल रहूं और बिल्कुल फ्री रहूं। तो बस यही है कि मैं दुआ कर रही हूँ जल्दी जल्दी खांसी सही हो जाए, खांसी के साथ साथ मेरी ये दिक्कत भी दूर हो जाए। और आज गाइज हैदर की वजह से मैं, मतलब काफी मुझे, मतलब हैदर ने जान बचाई मेरी एक तरीके से। बिल्कुल मेरी सांस आ ही नहीं रही थी, मैं बहुत कोशिश कर रही थी, मतलब फंदा है, ये है वो है, लेकिन सांस आ ही नहीं रही थी। अगर हैदर जो है पापा को टाइम पे नहीं उठाता तो बहुत दिक्कत हो जाती, क्योंकि काफी देर मैंने वेट करा कि शायद आ जाए आ जाए, क्योंकि वो एंजाइटी अटैक आते थे मुझे, वो अटैक नहीं था, मुझे खांसी की वजह से आया था। तो मैं यही सोच रही थी कि मतलब ये वो नहीं है, इतना तो मुझे अंदाज है। तो मैंने कहा ये फंदन सा होगा, सही हो जाएगा, लेकिन वो सांस आ ही नहीं रही थी। और जो पापा नहीं उठते और जो उनका फार्मूला है वो इस्तेमाल नहीं करते, तो शायद फांसी ले लेती मेरी जान, क्योंकि खांसी ने आज कर दी आफत, बहुत खतरनाक आई थी खांसी। तो गाइज बहुत ज्यादा थक गई हूँ, जाके लेटूंगी मैं इस टाइम। अल्लाह का शुक्र है, एक बार फिर बता रही हूँ कि मैं बिल्कुल ठीक हूँ। थोड़ी सी दिक्कत है खांसी की, तो खांसी इतनी आसानी से जाती नहीं है, बहुत टाइम लगता है खांसी जाने में। तो गाइज वीडियो देखते रहिए, प्यार देते रहिए, और कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। अगर आप पहली बार मेरे वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज मोटिवेट कीजिए और सब्सक्राइब करेंगे। आप वीडियो देखेंगे तो हम जैसे छोटे शहरों से लोग वीडियो बनाएंगे और आगे निकलेंगे। और जैसे कि लोग मजाक उड़ाते हैं, जैसे छोटे लोग वीडियो बनाते हैं, उनका शुरुआत में वो लोग वहीं पर ये सब करना बंद कर देंगे। तो प्लीज मोटिवेट कीजिए, अगर आप पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो वीडियो बराबर वॉच कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। तो गाइज आज की वीडियो हम यही एंड करते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो आप लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। तो बाय बाय।